Okay, so let's begin chapter two, multimedia technology ka graphics and images. Now, I hope ye maine humne physical classes mein isko thoda sa discuss kiya hua hoga. Otherwise, ye hai ke hum jo hai, oops, sorry. Okay, so otherwise, main isko thoda sa quickly koshish karunga ki hum isko ek aadhe ghante mein complete kar dein. Main zyada iski details mein nahi jaunga. ताकि ये कंटेंट हमारे पास थोड़ा सा क्लियरली डिस्क्राइब हो जाए फिर हम आगे क्लास में जो है उसको डिस्कस करेंगे ठीक है पूरे पेपर के आप इस हफ्ते एक या दो एक्स्ट्रा क्लासेस भी लूंगा आज वैसे लैब भी है तो आइदर वी विल ट्राई टू कंटिन्यू दिस फॉर अ लॉन्ग टाइम लेकिन बहुत लंबी क्लास मुझे लेने का इरादा नहीं है तो मैं इसको एक में ब्रेक करके फिर उसके बाद हम आगे लैब का थोड़ा डिस्कस करेंगे और फिर वी विल प्रोसीड फ्रॉम देयर सो मल्टीमीडिया टेक्नोलॉजी ग्राफिक्स एंड इमेजेस हमने लास्ट क्लास में आई बिलीव इसके इंट्रोडक्शन और बेसिक कॉन्सेप्ट्स पढ़े थे Now, whenever we talk about multimedia, remember we had discussed that there are five main elements of multimedia. Isme graphics, image, graphics mein humare paas video, sound, animation aur text aa jata. Ye paanch uske major elements hain. Jab hum graphics ki baat karte hain, to graphics ke andar humare paas jo hai, uske major features jo hain, wo images mein aa jata hai, symbols mein aa jata hai, logos aa jate hain, pictures aa jati hain. Ye sab cheezein graphics ke andar aa jata hai. तो अगर मैं लोगोस की बात करूं तो बेसिकली ग्राफिक्स है इमेजेस की बात करें तो ग्राफिक्स है हम इमोजीज की बात करें हम लोगोस या सिंबल्स की बात करें तो बेसिकली दे ऑल आर पार्ट ऑफ व्हाट वी रिफर टू इन टर्म्स ऑफ इमेजेस अच्छा एक चीज बेटा माइक अपने म्यूट कर लें जिनको बात फिलहाल करनी है मैं फिर एंड में क्वेश्चंस का ऑप्शन आपको दे दूंगा ठीक है सो ग्राफिक्स इमेजेस की जब भी हम बात करते हैं बेसिकली वही If we talk about logos, symbols, icons, images, everything comes inside graphics. Okay. Or whenever we talk about graphics, basically we refer to digital content that is displayed on our screen. Technically, even your desktop is a part of graphics. When you boot Windows, the logo is also graphics. Because it is being represented based on pixels, based on colors for each pixel. So, Everything you see, even ये जो भी multimedia आपको नजर आ रहा है, इसमें तस्वीर नजर आ रही है, ये भी graphics का ही हिस्सा है, क्योंकि इसमें pictures आ रही हैं, इसमें video form में आ रहा है, और ये video form में pictures pixels की सूरत में हमारे पास data transfer हो रहा है, pixels मकसूसन information को display कर रहे हैं, show कर रहे हैं। So images में किसी भी तरह की हमारे पास हो सकती हैं, चाहे वो vector drawn हो, चाहे वो pictorial form में हो, चाहे वो किसी भी digital content के form में हो Basically, we are able to draw with that thing. ठीक है? इसी तरह से हमारे पास जो है tools बहुत सारे हैं इस graphics के ऊपर काम करने के मैंने पहले भी discuss किया था कि हम lab में आगे चलके बात करेंगे. Majorly graphics की जब भी हम बात करते हैं तो these all things are inside graphics. Logos, pictures, images, icons, symbols, everything you see on your screens is considered as graphics. चाहे even you playing games उसको भी हम graphics कहते हैं because वो भी color and pixel की base पे information स्क्रीन के ऊपर प्रोजेक्ट हो रही है ओके तो आगे बढ़ते हुए जब हम ग्राफिक्स की बात करते हैं तो ग्राफिक्स को हम दो कैटेगरीज के अंदर रिकॉग्नाइज करते हैं वन इज नोन एज वेक्टर इमेजेस सेकंड इज बिट मैप इमेजेस जनरली स्पीकिंग दीज टू टाइप ऑफ ग्राफिक्स आर यूज्ड ऑन आवर डिस्प्ले सिस्टम्स ओके व्हाटएवर वी डू बेसिकली ये दो टाइप के हमारे पास ग्राफिक सिस्टम्स हमारे नजर आ रही है ओके सॉरी Bitmap images and vector images. Now, bitmap images kya hai? Bitmap images are those images that are based on pixel by pixel information. Jisme jo bhi tasveer hamare paas banti hai, wo pixel by pixel screen ke upar draw hoti hai. Okay? Aur usme information purely pixel ke upar color assign karke di jati hai. Bitmap images are such type of images jisme information pixel ke upar color ki surat mein di jati hai directly. Aur har pixel ko ek maksoos color assign kiya jata hai. जितनी भी प्राइमरीली हमारी ग्राफिक्स बनती है वो सारी की सारी बिटमैप बेस्ड बनती है इसी तर्ज पे जब हम बात करते हैं वेक्टर की तो वेक्टर इमेजेस हम कहते हैं कि आर सच टाइप ऑफ ग्राफिक्स दैट आर टेक्निकली क्रिएटेड यूजिंग मैथमेटिकल इक्वेशंस और मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस तो वो तस्वीरें जिसको हम थ्रू मैथमेटिकल मैथमेटिक फॉर्मूला या मैथमेटिक्स के थ्रू जनरेट कराते हैं वो हमारे पास वेक्टर ड्रॉन इमेजेस कहलाती है या वेक्टर बेस्ड इमेजेस कहलाती है तो जनरली हम बात कर रहे हैं तो कैटेगरी वाइज हम ग्राफिक्स को दो हिस्सों के अंदर डिवाइड करते हैं बिटमैप इमेजेस वेक्टर इमेजेस बिटमैप वो तस्वीरें हैं जो स्क्रीन के ऊपर पिक्सल बाय पिक्सल और पिक्सल के ऊपर कलर देकर पिक्सल की सूरत में इंफॉर्मेशन आती है
वेक्टर इमेजेस वो है जो एक्चुअली मैथमेटिकली कैलकुलेट होती है और बाद में उसको स्क्रीन पर पिक्सल्स सूरत में आता है, लेकिन उनकी जनरेशन एंड कैलकुलेशन जो है वो कंप्लीटली रिलाई करती है मैथमेटिकल इक्वेशंस के ऊपर. फॉर एग्जाम्पल जब आप तस्वीर लेते हैं मोबाइल से, कोई भी अपनी तस्वीर ली तो वो बिटमैप तस्वीर कहलाती है बिकॉज उसमें पिक्सल्स की सूरत में इन्फॉर्मेशन आ जाती है. जब आप डेस्कटॉप देख रहे हो तो वो भी पिक्सल बेस्ड है. जब आप अपनी तस्वीर ब्राउज मोबाइल पे या लैपटॉप पे या डेस्कटॉप पे देख रहे हो वो पिक्सल बेस्ड इन्फॉर्मेशन है. जब आप ब्राउजर ओपन कर रहे हैं तो जो वेब पेज नजर आ रहा है उस वेब पेज के ऊपर जो कंटेंट है ग्राफिकल कंटेंट वो सारा पिक्सल बेस्ड है, सारा बिटमैप कहलाता है. आप मूवी देख रहे हो, मूवी के अंदर जो तस्वीरें शिफ्ट हो रही है तो वो भी पिक्सल बेस्ड इन्फॉर्मेशन शिफ्ट हो रही है. आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आ रहे हैं, पावर पॉइंट आ रहे हैं, जो जितना भी कॉन्टेंट आपको नजर आता है प्राइमरीली हम कहते हैं सब बिटमैप पिक्सल बेस्ड इन्फॉर्मेशन. वेक्टर बेस्ड आर सच टाइप ऑफ इमेजेस जो मैथमेटिकल बनाई जाती है. तो फॉर एग्जाम्पल माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर ही कभी हमने इंसर्ट में जाके शेप्स अगर आप ड्रॉ करो तो वो शेप जब आप एक दफा लाइन ड्रॉ कर देते हो तो उस लाइन को मैंने सेव कर दिया, फिर कुछ अरसे बाद जब मैं उसको वापस ओपन करता हूँ तो उस लाइन को मैं एडिट कर पा रहा हूँ, चेंज कर पा रहा हूँ, ठीक. और उस लाइन को मैं जितना थिक करूं जितना जूम करूं वो हमेशा शार्प रहती है बिकॉज दैट लाइन इज वेक्टर बेस्ड लाइन. ओके, या आप अगर एमएस पेंट में आ जाएं, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आ जाता हूँ वर्ड के अंदर एंड लेट मी क्रिएट अ न्यू स्क्रीन. ओके, और हम वापस आ जाते हैं आपके इंसर्ट टैब के अंदर. आई थिंक मैं इसको हटाऊं, इंसर्ट टैब खुल जा सिम शेप्स. तो ये जितने भी शेप्स हैं ये बेसिकली वेक्टर बेस्ड शेप्स कहलाते हैं, मींस ये वेक्टर बेस्ड ग्राफिक्स है. तो अगर हमने लाइन बनाई तो जो लाइन बनी ये वेक्टर बेस्ड है. द डिफरेंस इज कि दिस लाइन इज नाउ एडिटेबल. इस लाइन को बनाने के बाद में इसकी पोजीशन को, इसकी ओरिएंटेशन को, इसकी थिकनेस को इंक्रीज या डिक्रीज कर सकता हूँ. और जितनी मैं इसको इंक्रीज डिक्रीज करूंगा आपको लाइन जो है वो हमेशा शार्प नजर आएगी. ओके, एज कंपेयर टू बिटमैप, अगर हम बिटमैप में जा रहे हैं तो बिटमैप में ये होता है कि जब आप लाइन बनाते हैं, फॉर एग्जाम्पल एमएस पेंट के अंदर, तो जो मैंने लाइन बनाई एक दफा जब वो लाइन बन जाती है तो अब ये लाइन मेरे पास बिटमैप लाइन कहलाती है. अब मैं इसको एडिट नहीं कर सकता, मैं चेंज नहीं कर सकता, ये पिक्सेल की इंफॉर्मेशन हमारे पास स्टोर हो गई. देन वंस आई स्टार्ट टू ज़ूम इन एंड कहां गई लाइन, तो यू कैन सी कि आपको वो लाइन पिक्सेलेटेड होते हुए नजर आ रही है, ये पिक्सेल फटते हुए हमें नजर आ रहा है, ठीक है. मैं दूसरी लाइन यहां पे आके अगर बना रहा हूं फॉर एग्जांपल, तो ये लाइन आपको पिक्सेल की सूरत में नजर आ रही है एंड सी दिस के पिक्सेल उसके टूटते हुए नजर आ रहे हैं. लेकिन जब हम एमएस वर्ड में जाते हैं तो नो मैटर हाउ मच यू ज़ूम इनटू इट आपको वो लाइन क्लियर नजर आ रही है, उसके पिक्सल्स फटे हुए नजर नहीं आ रहे. आप चाहे दूसरी लाइन में अगर बनाने गया, फॉर एग्जांपल यहाँ पे लाइन बनाई ये शार्प है, मैं इसकी उठा के थिकनेस भी इंक्रीज कर दूं तो ये मुझे उतनी ही सूरत में नजर आएगी. मैं इसको एंगल भी चेंज कर सकता हूँ, ठीक, और मैं इसकी किसी भी एंगल में जाऊं मुझे लाइन शार्प नजर आ रही है, पिक्सल फटे हुए नजर नहीं आ रहे. मैं इसमें जूम इन करता जा रहा हूं, फिर भी मुझे लाइन शार्प नजर आ रही है. ये जो लाइन बनी है इसको हम वेक्टर शेप कहते हैं, इसको हम वेक्टर ग्राफिक्स कहते हैं. चाहे आप फोटोशॉप में बना रहे हैं इस तरह की लाइंस अगर वेक्टर बेस्ड है, चाहे इलस्ट्रेटर में बना रहे हैं, चाहे हम एमएस पेंट के अंदर बना रहे हैं, सॉरी चाहे आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर बना रहे हैं, यूजली ये हमारे पास वेक्टर शेप्स कहलाती है. बिटमैप का मतलब ये कि वो एमएस पेंट जैसे सॉफ्टवेयर है इसमें ये बिटमैप शेप बन गया, ठीक है. एक दफा बन गया अब इस लाइन की पोजिशन में तब्दील नहीं कर सकता, अब इस लाइन को मैं एडिट नहीं कर सकता, मैं इसको कुछ भी नहीं कर सकता. शेप बन गया, पिक्सल के ऊपर इन्फॉर्मेशन आ गई, फिर जैसे ही हम इसके ऊपर जूम कर रहे हैं तो हमें ये लाइन पिक्सल फटते हुए नजर आ रहा है. दिस इज द एग्जांपल ऑफ वेक्टर ग्राफिक्स और बिटमैप ग्राफिक्स. ये बिटमैप हुआ, लाइन बन गई, पिक्सल बाय पिक्सल इन्फॉर्मेशन आई, पिक्सल फटे हुए नजर आते हैं जूम करने के बाद. वेक्टर क्योंकि मैथमेटिकली कैलकुलेट हो रही है तो इट डजंट मैटर आप कितना जूम करो या जूम आउट करो, आपको लाइन हमेशा शार्प नजर आती है. दूसरा जिसका एडवांटेज है कि बनने के बाद आप इसको एडिट कर सकते हो, ये चीज आप बिटमैप में नहीं कर सकते, ठीक. तो बिटमैप के जो एक एडवांटेज अपनी जगह पर है कि वो पिक्सेल इन्फॉर्मेशन है, आप किसी भी शेप को उसमें क्रिएट कर सकते हैं, ठीक. इट इज पिक्सेल बेस्ड, यू कैन क्रिएट एनी शेप इन दैट ऑर्डर. हाउएवर इन वेक्टर बेस्ड आप कोई भी शेप नहीं बना सकते, आप मखसूस शेप्स बना सकते हो. फॉर एग्जाम्पल इसको मुझे अगर कर्व करना है तो मैं डायरेक्टली कर्व नहीं कर सकता, मुझे उसके लिए मखसूस एक बेजियर कर्व की लाइंस उठानी पड़ेंगी और ये इन्हीं शेप्स के अंदर दारोमदार करेगा. मैं स्माइली या ये जो अपडेट्स हैं सिर्फ इन्हीं के ऊपर ही काम कर सकता हूँ, इसके अलावा और कुछ नहीं कर सकता. हाउएवर मैं अगर मैं बिटमैप पे काम कर रहा हूँ तो मैं किसी भी पैटर्न पे लाइन बना सकता हूँ, ये इस तरह की लाइन में मैं वेक्टर में नहीं बना सकता, ठीक है. मैं अपनी मर्जी से कोई भी शेप बना सकता हूँ. मैंने ऑब्जेक्ट बनाया, मैंने ट्री बनाना चाहा तो मैं इसमें पेंट करते हुए लाइन बना सकता हूँ. ये पूरा बिटमैप बेस्ड शेप्स कहलाते हैं.
बिटमैप का एडवांटेज ये कि आप कोई भी शेप बना सकते हो क्योंकि पिक्सल के ऊपर इन्फॉर्मेशन ही देनी होती है. वेक्टर को क्योंकि मैथमेटिकली कैलकुलेट करना होता है तो इट टेक्स मोर टाइम मोर कॉम्प्लेक्सिटी. हेंस इसके जो शेप्स हैं वो या जो ऑप्शंस हैं कि आप क्या बना सकते हो वो बहुत लिमिटेड है, वो प्री कैलकुलेटेड होते हैं. अदर वर्ड्स उसका आपको एल्गोरिथम पता होगा तो आप बना सकते हो, वरना नहीं बना सकते. लेकिन वेक्टर का एडवांटेज ये है कि बनाने के बाद आप उसको एडिट जरूर कर सकते हो. बिटमैप का डिसएडवांटेज है कि बनाने के बाद अब इसको मैं एडिट नहीं कर सकता, इसको मैं तब्दील नहीं कर सकता. ये पिक्सेल इन्फॉर्मेशन आ गई, अब ये एडिटेबल फॉर्म में नहीं रहती. बनाने के बाद इसके अंदर जो हमारे पास फीचर मिलता है वो एडिटेबल है, वो नॉन एडिटेबल बन जाता है. दूसरा या तीसरा पॉइंट ये है कि वेक्टर इज बेसिकली ऑफ अ बेटर एंड हाई क्वालिटी. इन अदर वर्ड्स उसके पिक्सेल्स डिस्टॉर्ट नहीं होते क्योंकि वो जो लाइन है वो मैथमेटिकली कैलकुलेट की गई है. तो जितना भी आप जूम करने जाओगे वो पिक्सेल को उस हिसाब से दिखा रहा होता है. वेयर एज बिटमैप के ऊपर हमारे पास पिक्सेल्स फटना शुरू हो जाते हैं. तो ये तीन मेजर उसके डिफरेंस या कंपैरेटिवली हमारे पास ऑप्शंस आ जाते हैं. ओके, सो इफ आई गो बैक इनटू दिस एंड थोड़ा सा इसको मैं रीस्टार्ट कर देते हैं. तो बिटमैप इमेजेस की जब भी हम बात करते हैं तो उसमें हमारे पास एक मैट्रिक्स यूजुअली क्रिएट होता है डिस्क्राइबिंग द इंडिविजुअल डॉट्स दैट आर स्मॉलेस्ट एलिमेंट्स ऑफ पिक्सेल्स ऑफ रेजोल्यूशंस ऑन स्क्रीन. तो ये जो हमारे पास तस्वीर बनी थी ये बेसिकली उस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है कि इसमें एक मैट्रिक्स फॉर्म में रिप्रेजेंट होता है कि ये पिक्सेल व्हाइट है, ये पिक्सेल ब्लैक हुआ, फिर ये व्हाइट हुआ, फिर व्हाइट हुआ, व्हाइट हुआ, फिर ये पिक्सेल ब्लैक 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 हुआ. तो इसकी एक मैट्रिक्स रो एंड कॉलम फॉर्म में नोटेशंस क्रिएट होती है जिसकी बेस पे आता है कि कहाँ पे कलर है, कहाँ पे कलर नहीं है, कहाँ किस पिक्सेल के ऊपर कौन सा कलर हमारे पास आ रहा है. तो वेक्टर बिटमैप जो है वो पिक्सेल बाय पिक्सेल हमारे पास इन्फॉर्मेशन को पोर्ट्रे कर रहा होता है. ओके, फॉर एग्जांपल मोनोक्रोम एक इमेजेस होती है जो रिक्वायर्स वन बिट ऑफ पिक्सेल्स पर ब्लॉक. ठीक है, इसके ऊपर मैं थोड़ा सा आगे और बात करूंगा मोनोक्रोम इमेजेस के ऊपर. मोनोक्रोम इमेजेस आर यूजुअली कंसीडर्ड एज सच इमेजेस में सिर्फ सिंगल कलर होते हैं. ओके, सिंगल कलर मींस कि उसमें एक कलर हमारे पास आ सकता है, जैसे कि कैलकुलेटर की स्क्रीन्स हैं, जैसे कि डिजिटल डिस्प्लेज आते हैं. तो कैलकुलेटर की स्क्रीन्स या एलईडी एलसीडी स्क्रीन्स नॉर्मल डिस्प्ले डिवाइसेस आती हैं, उसमें आप नोट करो कि जहां पे ब्लैक होगा सिर्फ वहीं पे नजर आता है, बाकी अगर कलर ऑफ हो गया तो बैकग्राउंड का कलर नजर आता है. तो वो मोनोक्रोम इमेजेस कहलाती है. इसके अलावा हमारे पास 8-bit इमेजेस भी होती हैं, 16-bit इमेजेस भी होती हैं, 24-bit इमेजेस भी हमारे पास आती है. ठीक है, इनको हम इंडिविजुअली आगे स्लाइड्स में मैंने डिस्कस करना है. थोड़ा सा वही कंपैरिजन आता है कि व्हेनेवर वी टॉक अबाउट बिटमैप इमेजेस, these are images that are drawn pixel by pixel. Okay, वो pixels के ऊपर मुख्तलिف color information आती है. Problem ये आता है कि वो थोड़ा सा pixels फटना शुरू हो जाते हैं अगर आप ज़्यादा zoom in करोगे. In other words, each pixel that you see has a specific color assigned to it. तो अगर ये smiley face है, इसको भी उठा के हम zoom करें तो ये smiley face नजर आ रहा था. इसके अंदर भी ये जो एक block black block नजर आ रहा है, each block has a specific color assigned to it. RGB value के अंदर उसको specific color assigned है. ठीक है, तो ये जो हमने ब्लॉक उठाया इस पे व्हाइट ब्लॉक था तो उसको व्हाइट का कलर आरजीबी के हिसाब से, जो ब्राउनिश कलर है उसको ब्राउन आरजीबी के हिसाब से वैल्यू दी गई, जो येलो कलर है उसको आरजीबी के हिसाब से येलो वैल्यू असाइन की गई. आरजीबी की कॉम्बिनेशन से ईच पिक्सल को स्पेसिफिक कलर असाइन किया जाता है. दिस इज व्हाट हैपेंस इन बिटमैप. तो एवरी पिक्सल एवरी पिक्चर दैट यू सी ऑन योर स्क्रीन हैज इज बेस्ड ऑन पिक्सल्स एंड ईच पिक्सल हैज अ स्पेसिफिक कलर असाइन टू इट. यही चीज आपकी डिजिटल एलईडी डिस्प्ले जो आजकल हमारे पास हो रहे हैं उसके अंदर भी यही चीज हो रही होती है. उसमें स्मॉल एलईडी बल्ब लगे होते हैं. ठीक है, और वो एलईडी बल्ब हमें मखसूस कलर के साथ रिप्रेजेंटेशन दे रहे होते हैं, रेड ग्रीन ब्लू के हिसाब से. जहां पे कलर होगा वो रेड होगा, जहां पे कलर नहीं होगा वो स्क्रीन ऑफ रहती है. ये चीज आप अपने मोबाइल्स के अंदर भी देख सकते हो कि अगर आप मोबाइल्स के ऊपर कभी स्मज आ जाता है या उस पर पानी का एक आधा कतरा गिर जाए या ऑयली हैंड्स आते हैं तो हम थोड़ा सा एंगल पे जब देखते हैं तो हमें थोड़ा सा कलर की स्ट्रीक्स नजर आती है, रेड ग्रीन ब्लू का एक पैटर्न फ्लो नजर आ रहा होता है. ये वो चीज हमारे पास फॉलो हो रही होती है. ठीक है, ये चीजें मैंने ऑलरेडी इसमें डिस्कस कर दी. सेम चीज, तो व्हेनेवर वी टॉक अबाउट पिक्सेल बिटमैप इमेजेस एवरी सिंगल कंपोनेंट इज बेसिकली बेस्ड ऑन पिक्सेल्स. तो एक इमेज है उसके आप कितना भी जूम करोगे तो आपको इवेंचुअली नजर आएगा कि उसमें ग्रिड ऑफ पिक्सेल्स बने हुए हैं. ठीक, और हर पिक्सेल को एक मखसूस कलर असाइन किया गया है. ठीक है, whereas जब हम वेक्टर इमेजेस की बात करते हैं तो वेक्टर इमेजेस आर बेसिकली मैथमेटिकल शेप्स, मैथमेटिकली ड्रॉन, उनके पीछे एक एल्गोरिथम होता है. यही वजह है कि जब हम उस पर जूम करते हैं तो एक्चुअली इक्वेशन को रिकैलकुलेट करके उसके उस जूम पैटर्न के ऊपर लाइन को रीड्रॉ कर देता है तो शार्प नजर आ रही होती है. और यही वजह है क्योंकि वो मैथमेटिक्स है तो उसमें पैरामीटर्स होते हैं. जब हम उसको एडिट करना चाहें तो हमें सिर्फ उस पैरामीटर्स को ट्वीक करना है. तो जब हमने वर्ड के अंदर इस फाइल के पैरामीटर्स ये बना दी, अब मैं जब चेंज कर रहा हूँ एक्चुअली उसकी एंडिंग पॉइंट को वो उठा के चेंज कर रहा है और इंटरेक्टिवली मेरे स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले कर रहा है तो मुझे लग रहा है कि मैं एंड कर रहा हूँ. हर हकीकत वो इक्वेशन को इंटरेक्टिवली इस टाइम अपडेट कर रहा है. तो ये जो लाइन की इक्वेशन थी
इस इक्वेशन को वो लाइव इस वक्त इंटरेक्टिवली अपडेट कर रहा है क्योंकि कंप्यूटर इतना फास्ट है तो वो रीड्रॉ होकर रीकैलकुलेट होकर रीशेप स्क्रीन पे ड्रॉ हो रहा है और हमें पता भी नहीं चल रहा, हमें लग रहा है कि हम उसको एडिट कर रहे हैं। मैथमेटिकली होने की वजह से हम इसको एडिट कर पा रहे हैं। मैं इसको सिलेक्ट कर रहा हूँ, मैं इसकी पोजिशन को चेंज कर सकता हूँ, तो इसकी स्टार्टिंग और एंडिंग पोजिशन इंटरेक्टिवली चेंज हो रही है, लाइन रीकैलकुलेट हो रही है, नए सिरे से स्क्रीन पे ड्रॉ हो रही है, इतनी तेजी से हो रही है, कंप्यूटर है फास्ट काम कर रहा है, हमें लग रहा है कि यार वाह बेहतरीन बंदा, सिस्टम इंटरेक्टिव है, लेकिन वो पूरा उसको रिकैलकुलेट करके रीजनरेट कर रहा है। ठीक है, यही चीज हमारे पास वेक्टर ड्रॉन के अंदर आती है। इसमें हम कोई भी शेप्स बना सकते हैं डिपेंडिंग उसका एल्गोरिथम हमारे पास बन सकता है। जैसे मैंने वर्ड में कहा देयर आर मेनी शेप्स दैट वी कैन ड्रॉ बट दी स्पेसिफिक शेप्स है, बिल्कुल कस्टम शेप्स के लिए हमें पूरा अगर उसकी इक्वेशन आप बना सकते हो तो फिर आप वो शेप क्रिएट कर सकते हो, लेकिन उसकी हमें इक्वेशन पता होना पहले लाजमी है, उसका एल्गोरिथम पता होना लाजमी है। तो ये वो प्री कैलकुलेटेड शेप्स हैं कि आप इन्हीं शेप्स में से बना सकते हैं, लेकिन अगर मैं एमएस पेंट में आऊं तो मैं कुछ भी बना सकता हूं किसी भी तरह से, पहले कैलकुलेशन उसकी जरूरत ही नहीं है, सिर्फ पिक्सल्स को इन्फॉर्मेशन देनी है कि किस पिक्सल पे क्या कलर होगा, तो मैं कलर चेंज करके वो इन्फॉर्मेशन दे सकता हूं, मैं ब्रश की साइज को छोटा बड़ा करके ज्यादा पिक्सल्स के ऊपर वो कलर असाइन कर सकता हूं, आई कैन डू दैट एज वेल। इसीलिए एट सर्टेन पॉइंट बिटमैप इमेजेस हैज अ मेजर एडवांटेज, एट सर्टेन पॉइंट हमारे पास वेक्टर इमेजेस हैव मेजर एडवांटेज। ठीक है, वेक्टर का एडवांटेज सबसे मेजर वही आता है कि इवन जो आप टेक्स्ट लिखते हो तो आपको टेक्स्ट शार्प नजर आ रहा होता है, बिटमैप का जो टेक्स्ट होगा वो पिक्सेलेटेड फॉर्म में नजर आएगा, बिटमैप इमेजेस जो होंगी वो हमारे पास पिक्सेलेटेड फॉर्म में नजर आ जाएंगी। अगर ये रास्टर शेप हम बनाएंगे तो इसकी लाइन जूम इन करने के बाद भी हमारे पास शार्प नजर आनी चाहिए। ठीक है, तो ये उसका मेजर एडवांटेज है। इवन टेक्स्ट जो आप लिखते हो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर, फॉर एग्जाम्पल हमने टेक्स्ट लिख दिया, ओके, इस टेक्स्ट को भी अगर आप सेलेक्ट करो, इस टेक्स्ट को अगर मैं सेलेक्ट करूं, आई थिंक ये कुछ ज्यादा हो गया, लेट मी डिलीट दिस लाइन और थोड़ा सा जूम आउट कर देते हैं, कहां गया भैया, ठीक ये टेक्स्ट आ गया, मैं इसकी साइज इंक्रीज करता जा रहा हूं, जैसे जैसे साइज इंक्रीज करता हूं टेक्स्ट के पिक्सेल्स भी नहीं फटते, तो ये आप नोट करो, चाहे वर्ड हो चाहे एमएस पेंट हो, कहीं भी हम जाए तो नॉर्मली टेक्स्ट को आप नोट करोगे, मैं साइज इंक्रीज करता जा रहा हूं उसके पिक्सेल्स उतने ही शार्प रह रहे हैं, अगर हम जूम करना चाहें तो जितना मैं टेक्स्ट के ऊपर जूम करूंगा स्टिल मुझे उसके अल्फाज शार्प नजर आ रहे हैं। ठीक, मैं और ज्यादा जूम करना चाहूंगा तब भी मुझे अल्फाज उसके देखो बिल्कुल शार्प कट्स नजर आ रहे हैं, वजह यह कि ये टेक्स्ट भी तरह की कद इंटरनली वेक्टर शेप्स के थ्रू क्रिएट हो रहा है। ठीक है, टेक्स्ट के जब हम चैप्टर में जाएंगे तो वहां पे फॉन्ट क्रिएटर एक सॉफ्टवेयर है उसके थ्रू हम टेक्स्ट को डिजाइन करेंगे एंड वी विल सी कि हम इसके शेप्स जो एक्चुअली जो ग्लाइड्स बन रहे हैं ये भी वेक्टर ग्राफिक्स के थ्रू बने हुए, इसी वजह से इसके पिक्सेल्स नहीं डिस्टॉर्ट होते और जैसे हम साइज इंक्रीज कर रहे हैं तो शेप एक्चुअली रिकैलकुलेट होकर एक बड़ी साइज में जनरेट हो रहा है। तो टेक्स्ट भी आपका एक्चुअली वेक्टर ग्राफिक्स है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर, यही वजह है कि जब आप फॉन्ट बड़ा भी कर रहे हो अल्फाज के पिक्सेल्स नहीं फटते, आप स्मॉल कर रहे हो तब भी अल्फाज के पिक्सेल्स फटते नहीं है। ठीक है, जितना टेक्स्ट स्मॉल होता जाएगा फिर भी उतना ही शार्प हमें नजर आएगा और जितना हम उसको बड़ा करते जाएंगे उतना ही पिक्सेल बड़ा नजर आ रहा है। तो ये दो टाइप की इमेजेस है जिसके ऊपर हम कंटिन्यूसली काम करते हैं बात करते हैं, वेक्टर इमेजेस में रास्टर इमेजेस में। अगर ये वेक्टर होगी तो उसकी लाइन जो होंगी वो एक एंगुलर कैलकुलेटेड फॉर्म में होंगी, पिक्सेल्स फटे हुए हमें नजर नहीं आएंगे, अगर वो बिटमैप होगी तो पिक्सेल उसके हमें फटे हुए नजर आ जाएंगे। वेक्टर इमेजेस यस यूजेस मैथमेटिकल इक्वेशंस टेंजेंट्स एंड वैल्यूज टू ड्रॉ शेप्स, हमने कंप्यूटर ग्राफिक्स आई थिंक पढ़कर आए हैं उसके अंदर जो कुछ शेप्स को हमने डायरेक्टली स्क्रीन पे ड्रॉ किया था वेक्टर बेस्ड था, अगर हम उसका प्रोग्राम और ये सॉफ्टवेयर बनाने बैठे तो यही होगा कि जब मैं उसकी वैल्यू एडिट करूंगा तो शेप ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा हमारे पास। ठीक है, ये कुछ और कंपैरिजन है बिटवीन वेक्टर एंड रास्टर इमेजेस। रास्टर अगेन एक लफ्ज था हमने प्रीवियस पीछे मेंशन किया हुआ था, बिटमैप को अक्सर हम रास्टर बेस्ड डिस्प्लेस भी कहते हैं या रास्टर इमेजेस भी कहते हैं, कॉमनली लव्स बिटमैप है लेकिन कहीं कहीं पे अभी भी रास्टर एक लव्स यूज किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे वही रास्टर एग्जांपल दिया गया है, आगे भी रास्टर यूज किया हुआ वर्ड, तो कहीं पे रास्टर है कुछ बुक्स के अंदर, कुछ बुक्स के अंदर हम बिटमैप यूज कर रहे हैं, बात वही है। तो रास्टर इमेज होगी या बिटमैप इमेज होगी तो वो पिक्सेलेटेड नजर आएगी हमारे पास, व्हेन वी यूज अ वेक्टर इमेज तो बेसिकली वो शार्प इमेज हमें नजर आएगी, ये मेजर उसका डिफरेंस आया था। वेक्टर होगा तो उसके लाइंस बिल्कुल शार्प होंगे, बिटमैप हमारे पास होगी उसके पिक्सेलेटेड फॉर्म में आएगा। तो अब ये हमें देखना होता है कि कहाँ पे मुझे रेक्टर यूज करना है, क्या कहते हैं रास्टर, कहाँ पे हमें वेक्टर यूज करना है। ओके, यूजुअली ग्राफिक्स के अंदर जब हम डेवलपमेंट साइड पे जाते हैं तो जैसे इलस्ट्रेटर है तो इलस्ट्रेटर इज प्योरली अ वेक्टर बेस्ड सॉफ्टवेयर जिसमें हम लाइंस एंड शेप्स बनाते हैं, तो वो बेसिकली वेक्टर बेस्ड जनरेट करता है ताकि आपके शेप्स टेक्स्ट लोगोस बड़े शार्प क्रिस्प नजर आए, बट जनरल इमेजेस जेपीजी और जितने भी डिस्प्ले हैं क्योंकि वो बिटमैप है तो फिर हम बिटमैप के ऊपर काम करते हैं, फोटोशॉप जैसे हमारे पास है या एमएस पेंट हमारे पास है। बिटमैप का एडवांटेज ये कि आप किसी भी फॉर्म में शेप क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, सिंपल पिक्सेल्स को कलर इन्फॉर्मेशन देनी है।
रास्टर के अंदर हमें मखसूस एक ऑप्शन आता है जिसके ऊपर हम काम करते हैं एंड इंटरचेंजेबली दोनों चीजें हमारे पास आती हैं ओके सो ये चीज हमारे पास एक इंफॉर्मेशन आ गई व्हाई वी माइट यूज अ वेक्टर ड्रॉन रिप्रेजेंटेशंस बिकॉज जितने भी हमारे पास टेक्निकल सॉफ्टवेयर हैं जैसे कि ऑटोकैड हो गया ऑटोडेस्क माया हो गया 3D मैक्स हो गया आपका इलस्ट्रेटर हो गया ये वेक्टर बेस्ड है ताकि ग्राफिक डिजाइनर शेप बनाने के बाद उसको एडिट कर सके आराम से तो बनाने के बाद हम उसमें एडिटिंग करना चाह रहे हैं तो हमें वेक्टर ग्राफिक्स की जरूरत पड़ती है एमएस पेंट हुआ उसमें हम सिंपली पेंट करते हैं ऑब्जेक्ट्स इमेजेस देते हैं फोटोशॉप हुआ प्राइमरीली बिटमैप बेस्ड काम करता है फोटोशॉप के अंदर भी वेक्टर ग्राफिक्स जरूर क्रिएट होता है लेकिन प्राइमरीली वो इमेजेस पे काम कर रहा होता है तो उसमें इमेज एडिटिंग का हमें फीचर दिया जा रहा है तो कहीं पे हमें प्रोफेशनली वेक्टर की जरूरत पड़ती है शेप को अच्छी तरह एक्यूरेटली बना रखने के बाद एडिट की वजह से वो हम यूज करते हैं वेक्टर को वरना बिटमैप हाँ वेक्टर को फाइनली डिस्प्ले करने के लिए कस्टमर लेवल पे यूजेबल बनाने के लिए मुझे बिटमैप करना पड़ेगा बिकॉज बिटमैप आर वेरी इजी टू लोड एंड क्विकली रेंडरेबल ऑन आवर स्क्रीन वो स्क्रीन पे जल्दी आ जाती है डिस्प्ले आ जाती है तो अगर मैं वेब ब्राउजर यूज कर रहा हूँ वेबसाइट बना रहा हूँ या मैं सॉफ्टवेयर बना रहा हूँ तो वहां पे हम कोशिश करते हैं कि बिटमैप ज्यादा यूज करें क्योंकि वो पिक्सल बेस्ड होती है रीड करना आसान है सॉफ्टवेयर जल्दी चलता है ब्राउजर जल्दी चलता है Mathematically means every time it needs to recalculate. तो वो थोड़ा सा time ज़्यादा हो जाता है. तो website पे ऊपर मुझे icons use करने हैं, pictures use करनी है, मुझे bitmap ज़्यादा आसान रहता है. मुझे अपनी तस्वीर लेनी है, तो क्योंकि shapes के curves अलग-अलग हैं, ये bitmap based pixel information देना ज़्यादा आसान हो जाता है. तो we try to use in that aspect bitmap certain point. तो अगर मैं raster use कर रहा हूँ, तो उस raster को वापस bitmap में convert करना पड़ता है, ताकि display devices में भी उसको हम properly दिखा सकें. Eventually, remember, हमने last time भी बहुत दफा बात की हुई है आपके display devices pixel based है आपके monitors आपके final display devices आपकी अक्सर image की जो data transferring है वो bitmap based होती है इसीलिए vector बनाने के बाद उस vector image को मुझे bitmap में convert करना पड़ता है इस process को rasterization कहा जाता है कि एक image आपने बनाई वो mathematical बनाई mathematical equation से बनाई बनाने के बाद नाउ यू वांट दैट इमेज टू बी डिस्प्लेड एंड कन्वर्टेड इनटू अ बिटमैप ताकि आप उसमें तब्दीली ला सकें चेंजेस ला सकें या व्हाटएवर मॉडिफिकेशंस यू वांट टू डू फॉर दैट पर्टिकुलर पर्पस आपको उस वेक्टर ग्राफिक्स को वापस बिटमैप में कन्वर्ट करना पड़ेगा वो प्रोसेस जो है टू कन्वर्ट अ वेक्टर इनटू अ बिटमैप इज कंसीडर्ड एज अ रास्टराइजेशन या रास्टराइजिंग ठीक है तो रास्टराइजिंग एक प्रिंसिपल है जिसमें हम उसको कन्वर्ट करते हैं अब आ जाते हैं इमेज डेटा टाइप्स के ऊपर ओके इमेज डेटा टाइप्स के ऊपर हम बात करते हैं इस सेक्शन में लेकिन लेट मी डू वन थिंग कि यहां तक होपफुली बात क्लियर हुई किसी को कोई कंफ्यूजन बिटमैप और रास्टर के हिसाब से क्लियर है सर कोई कंफ्यूजन नहीं है सदके जाऊं जबरदस्त ये ऐसी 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 कहानी रखा करो ठीक है चले अब तो ये एक मेजर कॉन्सेप्ट वेक्टर इमेजेस बिटमैप का हमने यहाँ पे रखा What I do is के मैं इसको अभी I think क्योंकि टाइमिंग हमारा कम रह गया तो मैं इसको मीटिंग को एंड करके दोबारा स्टार्ट कर रहा हूँ and kindly rejoin.